गाड़ी में आ रही है गुट गुट की आवाज़, और आवाज़ बहुत ज़्यादा नहीं है पर गुट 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 करके थोड़ा थोड़ा आवाज़ आ रहा है उसमें। तभी हम ट्रायल पे निकले हैं, इसको चेक करेंगे पहले क्या चीज़ का आवाज़ है और कैसा आवाज़ है, तो उस हिसाब से फिर काम करेंगे। इसको चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। हेलो दोस्तों, मैं आपका अपना सुजीत प्रजापति जेएसएस मोटर मुंबई 101 से। जैसा कि दोस्तों आज हमारे पास आई है होंडा की ब्रियो और इसमें आवाज़ आ रहा है, तो आज हम इसका सस्पेंशन चेक करेंगे। अभी खोलेंगे और आपको दिखाते हैं क्या क्या प्रॉब्लम हुआ है, तो वीडियो में बने रहें। तो सस्पेंशन में क्या क्या चीज़ें होती हैं, बैलेंस रॉड बुश है, लिंकेज है, सॉकअप है, सॉकअप माउंटिंग है, स्टीयरिंग रैक है, बॉल जॉइंट एराडन है। तो इसमें से क्या क्या गया है, और आवाज़ ज़्यादा तगड़ा भी नहीं है, नॉर्मल है, गुड गुड की आवाज़ आती है। तो देख सकते हैं वैसे तो सॉकअप माउंटिंग बैठा है, ये गैप दिख रहा है। और बाकी उसके आगे का आपको हम दिखाते हैं क्या क्या प्रोसेस है खोलने का और चेक करने का, क्या क्या चीज़ें गई हैं, क्या क्या चेक करना है। देख सकते हैं दोनों साइड का माउंटिंग बैठ चुका है, इतना गैप आ गया है। और बाकी बैलेंस रॉड बुश, लिंकेज, ये सब चीज़ें गई है कि नहीं गई है, वो सब अभी खोलने के बाद आपको हम दिखाएंगे, तो वीडियो में बने रहें। जैसा कि दोस्तों हमने आपको बताया इसमें आवाज़ आ रहा था, तो हमने इसका देखा, खोल के टायर खोला, फिर देखे सॉकअप पूरा वीक हो चुका है। सॉकअप जो इसका आवाज़ है सॉकअप का है। बाकी हमने लिंकेज भी चेक किया, बैलेंस रॉड भी चेक किया, ऐसा में कोई दिक्कत ऐसा नहीं दिख रहा है, सिर्फ सॉकअप का ही मेन दिक्कत दिख रहा है। तो देख सकते हैं सॉकअप पूरी तरीके से वीक हो चुका है। अब इसको चेंज करने के लिए क्या क्या प्रोसेस है हम आपको बताते हैं। सबसे पहले तो हमने आपको लिंकेज खोला है, देखिए यहाँ पे 14 का नट है, ये लिंकेज खोल के निकाल लिया है। ब्रेक कैलिपर निकाल लिया है हमने। यहाँ से एक पाइप था, 12 का बोल्ट था, वो खोल के निकाल लिया है। अब यहाँ से 17 का नट दोनों लूज करेंगे और सॉकअप निकालेंगे बाहर। तो वीडियो में बने रहे देखने के लिए क्या क्या प्रोसेस है, और बारीकी से अभी देख लीजिए कैसे कैसे हम लोग खोल रहे हैं। तभी सॉकअप भी चल गया, इसका कैंची भी देखा हमने, लोअर आर्म भी, वो भी पूरा प्रॉपर है, बरोबर है। अभी तो मेन दिक्कत इसमें सॉकअप का ही है दोस्तों। देख सकते हैं हमने यहाँ पे 17 का नट था जिसको खोल लिया दोनों, और अभी बॉल जॉइंट हमारा ठीक ही है, आउटर इनर दोनों कुछ प्ले नहीं है। तभी इसको ऊपर से खोलने का प्रोसेस देखते हैं। अभी हम इसको खोलेंगे, ये 17 का ऊपर का है इस नट को। तो नट खोलने के बाद हमारा सॉकअप ढीला हो जाएगा, फिर हम नीचे से बोल्ट निकाल के फिर निकालेंगे आगे। कभी कभी रहता है खोलते समय ये घूमता है, तो यहाँ पे 6 नंबर का लंकी ऐसा लगा के फिर खोलना पड़ता है। ये सब चीज़ें भी हमने पहले ढील कर लिया था। तो आप देख सकते हैं अभी हम इसको खोल रहे हैं पूरा। तो जैसा कि देख सकते हैं हमने सॉकअप खोल लिया दोनों। ये है अपना लेफ़्ट साइड का सॉकअप, इसकी कंडीशन देख सकते हैं। और ये अपना है राइट साइड का सॉकअप, कंडीशन देख सकते हैं क्या कंडीशन है इसका। मान लो सॉकअप तो लेफ़्ट साइड का उतना वीक नहीं था, फिर भी हम चेंज करेंगे दोनों। तभी इसको छुट्टा करने के लिए क्या क्या प्रोसेस है आपको हम दिखाते हैं। पुलर लगाएंगे यहाँ पे दोनों साइड पुलर लगेगा, और हम इसको टाइट करके फिर यहाँ से खोल के निकालेंगे। और देख सकते हैं हमारा नया भी सॉकअप आ चुका है, किट आ चुका है, रियर सॉकअप भी डालना है, चारों सॉकअप आ गया है। तो अभी हम पीछे का सॉकअप का खोलने का और फिट करने का आपको प्रोसेस बता देंगे। अभी पहले नया वाला हम लोग फिट करेंगे पूरा, फिट करने के बाद जो है आपको पुराना जो है पीछे वाले का जो है फिट करने का प्रोसेस दिखाएंगे। सॉकअप खोलने के लिए यहाँ से देख सकते हैं आपको ये कवर निकालना पड़ेगा। जैसे ये साइड कवर है, ये कवर निकालेंगे आप, तो यहाँ पे देख सकते हैं 14 का नट दिया है, ये खोलना पड़ता है। और नीचे जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे 14 का है, 2 बोल्ट, 1 बोल्ट ये है। ये खोलने का प्रोसेस है, फिर आपको हम फिट करते समय दिखाते हैं नए सॉकअप का। वीडियो में रहें। हमारा नया सॉकअप लग चुका है, आप सब देख सकते हैं। पीछे का आगे का सॉकअप है, ये इसका माउंटिंग है, देख सकते हैं। और बाकी फिटिंग जो है देख सकते हैं, इधर का लग चुका है राइट साइड का, अभी लेफ्ट साइड का लगेगा। हमने आपको बताया था क्या क्या खोलना है,
कैसे खोलना है, कहाँ पे कौन सा नट बोल्ट है, आपको सब बताया था। अभी फिटिंग होने के बाद गाड़ी का ट्रायल लेंगे तो आपको फिर बताते हैं। हमारी गाड़ी दोस्तों हो गई है कंप्लीट, होंडा ब्रियो। जो हमने आपको बताया कि सस्पेंशन में इसमें प्रॉब्लम थी, आवाज़ आती थी, तो हमने अभी टेस्ट ड्राइव भी ले लिया है, गाड़ी ओके हो चुकी है। तो सस्पेंशन में जैसे काफ़ी चीज़ हमने आपको खोलते समय बताया था। इसमें बॉल जॉइंट है, टेराडॉन है, लिंकेज है, बैलेंस रॉड बुश है, लोहा राम है, सॉकअप का माउंटिंग रहता है, हमने आपको दिखाया था। जो इसमें चेंज किए हैं, सॉकअप माउंटिंग भी चेंज किए हैं, सॉकअप चेंज किए हैं, उसका किट रहता है वो चेंज किए हैं, और बाकी सब चीज़ें अभी ठीक थी। तो वो सब चीज़ें चेंज नहीं हुई है, इतना चीज़ें थी जो दिक्कत थी तो वो सब हमने चेंज कर दिया है। तो गाड़ी भी चलाए, गाड़ी ओके है। तो काम करते समय ये सब चीज़ें चेक करें प्रॉपर ही, उसके बाद ही काम करें और कस्टमर को सेटिस्फाई हो सके। हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।